एक वो जो छोटी सी भी प्रॉब्लम आने पर डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। और दूसरे वो चाहे कितनी भी बड़ी मुश्किलें उनकी ज़िंदगी में आ जाएं, लेकिन वो हमेशा खुश रहते हैं, हर प्रॉब्लम में खुद को संभाल लेते हैं। एक वो जिनके पास सब कुछ होता है लेकिन फिर भी वो हमेशा दुखी दिखते हैं, आपको हमेशा दुखी ही मिलेंगे। और दूसरे वो जिनके पास कुछ हो